वैसे भी हर 10 में से 7 शख्स पर्सनालिटी डिसऑर्डर से जूझ रहे हैं और ऐसी ही एक परेशानी है खर्राटे लेना, जिसका सीधा सीधा कनेक्शन हेल्थ से तो है ही, लेकिन ये पर्सनालिटी को भी डैमेज कर देता है। बिल्कुल प्रिया, खर्राटे लेने वालों का लोग मजाक उड़ाते हैं, जबकि ये मजाक की बात नहीं है बल्कि इस पे ध्यान देने की जरूरत है। अमिताभ खर्राटे तो नहीं लेते शायद आज कभी हमारा शो जो इसकी शुरुआत है उसमें आप खर्राटों की आवाज सुन रहे हैं। हम एंकर्स तो नहीं लेते, लेकिन एक बड़ी परेशानी है। असल में खर्राटे शरीर में किसी न किसी बीमारी का सिग्नल है। कहने का मतलब ये है कि स्नोरिंग की कई वजह हो सकती हैं। ठीक बात है। देखिए, अब मोटापा, नाक और गले की मसल्स का कमजोर हो जाना, स्मोकिंग की आदत, किसी भी वजह से लंग्स में प्रॉपर ऑक्सीजन अगर नहीं पहुंचती, या फिर साइनस की परेशानी है, तो खर्राटे की वजह कुछ भी हो सकती है। और फिर यही परेशानी प्रिया कई दूसरी बीमारियों की वजह बनती है, जिसमें सबसे पहले है इंसोमेनिया, यानी कि पूरी तरह से या प्रॉपर नींद ना आना। इतना ही नहीं, धीरे धीरे ये शुगर, बीपी, कोलेस्ट्रॉल लेवल को भी बढ़ा देती है। और एक्सपर्ट्स के मुताबिक खर्राटे की वजह से साइलेंट अटैक यानी कि नींद में ही हार्ट अटैक का खतरा भी बढ़ जाता है। इतना ही नहीं, ब्रेन स्ट्रोक तक की भी नौबत आ जाती है। अब देखिए, खर्राटे की परेशानी कितनी ज्यादा गंभीर है कि इसका सीधा सीधा असर पर्सनल लाइफ पर भी आपके पड़ सकता है। और एक स्टडी भी ये कहती है कि 40% लोग ये मानते हैं कि पार्टनर के खर्राटे लेने की दिक्कत होती है, तो वहीं 20% कपल्स एक साथ सोते नहीं है सिर्फ खर्राटे की वजह से। तो खर्राटे को हल्के में मत लीजिए, लगातार यौगिक अभ्यास से इसे दूर कीजिए, क्योंकि स्नोरिंग का योग में खत्म करने का पूरा इलाज मौजूद है। स्वामी जी प्रणाम, आपका बहुत बहुत स्वागत है। अब खर्राटों से कैसे हम निजात पा सकते हैं, ये हर कोई जानना चाहता है। प्रणाम स्वामी जी। प्रणाम। आज प्रिया जी, पूजा जी, मीनाक्षी जी और अमित जी के साथ इधर सूर्योदय के साथ सबका भाग्योदय करने के लिए कितना सुंदर सुहाना प्लीजेंट वेदर है। मेरे पीछे फव्वारे चल रहे हैं, सुंदर सुंदर पुष्प खिले हैं। ऐसे सबके जीवन खिलते रहे और भोर में उठ करके लोग शीर्षासन करें। कितना अच्छा लगता है ये देख करके, सोच करके, सुन करके, और करके तो एकदम स्वर्ग का सा अवतरण हो जाता है धरा पर। मेरे साथ यहाँ पर बहुत से भाई बहन हैं जो इस योग में एकात्म है। और आज स्नोरिंग, स्लीप एपनिया, अनिद्रा से लेकर के देखो, आरोग्य के 3 आधार कहे आयुर्वेद में। एक आहार, दूसरा निद्रा, तीसरा ब्रह्मचर्य माने संयम। जितना महत्व आहार का है, जितना महत्व संयम का है, उतना ही महत्व नींद का भी है। नींद नहीं आती है तो पूरा बॉडी का साइकिल ही गड़बड़ हो जाता है। और आपने एक बहुत अच्छी बात के साथ शुरुआत की अमित जी और मीनाक्षी जी, कि हम अपने डीएनए पर भी जो बीमारियों का दुष्प्रभाव आ जाता है उसको हरा सकते हैं। उसके लिए एक तो शुद्धिकरण की प्रक्रियाएं चल रही हैं। जैसे किसी को स्नोरिंग है, स्लीप एपनिया है, नींद नहीं आती है, खर्राटे आते हैं, तो नाक में नस करते हैं। पहले मसाज और फिर अणु तेल डालते हैं इसके अंदर। पहले मसाज की, फिर अणु तेल नाक में डाल दिया। बहुत ज्यादा कफ कोल्ड रहता है तो फिर उसको ज्योतिष्मती का भी तेल हम डाल देते हैं, वो भी रखा हुआ है बगल में। ये अणु तेल डाल करके, ज्योतिष्मती का नशे करके, ये सिरोधारा करके, और ये शीर्षासन, सर्वांगासन जिसने बचपन में कर लिया ना, और बचपन में ना किया हो तो अब कर लो, चलो कोई बात नहीं। ऐसे ये सालंब और निरालंब। सालंब होता है हाथ से सहारा दे करके, और निरालंब होता है। अब तो ज्योत्सना जी भी मेरे साथ बहुत अच्छे से करती है, मीनाक्षी जी भी, अब प्रिया, पूजा भी इसमें निष्णात हो गई। ये ऐसे निरालंब, सर्वांगासन, ये हलासन, पूरा पैकेज बता दे रहा हूं। 5 अभ्यास कम से कम। ये सर्वांगासन, हलासन, ये मत्स्यासन, ये स्नोरिंग के लिए, स्लीप एपनिया के लिए, खर्राटे के लिए, अनिद्रा के लिए परम औषधि है। ये ऐसे और ऐसे, फिर जिनसे बन पाए वो भुजंगासन भी कर लेना। ऐसे ये लंग के लिए, रेस्पिरेटरी सिस्टम के लिए, ये हार्ट के लिए, ये रीढ़ की हड्डी के लिए, इम्यूनिटी के लिए, ये एंक्लोजिंग स्पलाइटिस तक के लिए भी
बहुत ही अच्छा अभ्यास है। स्वामी जी फिर एक इन ये टोटलिटी तो आप बात करते ही हैं हमेशा किसी भी परेशानी की और उसके समाधान की, लेकिन एक एक चरणबद्ध तरीके से हम समस्या लेते चलते हैं। स्टडी के मुताबिक 20% पति पत्नी ऐसे हैं जो खर्राटे की वजह से एक साथ नहीं सोते, अलग अलग सोना पड़ता है। बात हंसी की हो सकती है, लेकिन रिश्तों में दूरियां ऐसे ही आती हैं। नींद पूरी नहीं होती है तो बीमारी होती है, और खर्राटे दूर करने के लिए योग के साथ और क्या क्या उपाय करने चाहिए ताकि नींद पूरी आए, सुबह एकदम फ्रेश उठे, इसके लिए उपाय बताएं स्वामी जी। एक तो ये बिल्कुल सरल उपाय है सिंहासन। चलो सब धाड़ो। ये हमारे जो है कीर्ति कुमार त्रिवेदी जी यूएस से आए हुए हैं। धाड़ो जी, शेर जी। अब इनको 80 यूनिट इंसुलिन लेना पड़ता था, अब पति पत्नी दोनों प्रसन्न हैं। और इधर ये तो सऊदी अरबिया का शेर दहाड़ रहा है। ये है तो राजेश यादव, लेकिन सऊदी अरबिया में रहता है, वही योग करता है। वहां पर भी आस्था और इंडिया टीवी देखता है। जी पौरी बाहर निकाल यादव साहब। और एक तो कमाल हो गया साहब, एक तो देखो ये तो पूरा उसका कोर्स